हेलो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू अनदर ब्लॉग और हैप्पी दिवाली। तो आज बाइक लेकर थोड़ा सा बाहर निकलते हैं, थोड़ा शूट करते हैं, मोटा ब्लॉग बनाते हैं। अपना सेटअप हो चुका है रेडी और चलते हैं। अभी सुबह से अपने इस 20 को स्टार्ट भी नहीं किया है, तो इसे अभी कोल्ड स्टार्ट करते हैं पहले। सुपर लाउड है गाइस ये एरो का एग्जॉस्ट। और लुक कैसी लग रही है बाइक की, ये 2025 एडिशन है, काफ़ी प्यारा लगता है। ये नए जो ग्राफिक्स हैं। अब गाइस डीवी किलर लगा देते हैं और सुपर लाउड से सुपर साइलेंट बना देते हैं इसे। अभी शाम का टाइम हो चुका है, सूरज ढलने वाला है, तो अभी चलते हैं। दिवाली के दिन क्या क्या हो रहा है वो चेक करते हैं। अगर मैं डीवी किलर निकाल दूं ना, ये देखो पुलिस वाले, बट डीवी किलर लगा के चलता हूँ मैं मोस्टली। जितनी लीगल डेसिबल साउंड है उससे ऊपर नहीं जाता ये, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है जब तक डीवी किलर लगाए। और अगर डीवी किलर हटा दिया भाई, तब तो क्राइटेरिया मैं फॉलो नहीं करता हूँ, तब तो फिर चलान कटेगा ही कटेगा। तो अभी इवनिंग का टाइम है भाई, थोड़ा थोड़ा ठंडा मौसम हो चुका है, ठंड लग रही है। सुबह तो धूप थी। अभी थोड़ा मार्केट वाली साइड चलते हैं, वहाँ पर देखते हैं क्या क्या हो रहा है आज दिवाली वाले दिन। बट पब्लिक रिएक्शन भाई, जब डीवी किलर निकलता है ना, बहुत तगड़े पब्लिक रिएक्शन आते हैं। बट कभी कभी निकालता हूँ तो कभी कभी निकाल दिए करेंगे, बढ़िया पब्लिक रिएक्शन लेने होंगे तब। और ऐसे तो भाई रूल्स फॉलो ही करूँगा, बट कभी कभी हो जाता है। बस सूरज भी ढलने वाला है, यहाँ पर सनसेट होने ही वाला है गाइस। घर में लाइटें भी लगवानी थी, वो भी रह गया, अभी तक वो भी नहीं लगाई हैं। पहुँच गए हम। एक मार्केट तो ये रही, काफ़ी सजी धजी सी है। ट्रैफिक है गाइस, आज इतनी ज़्यादा नहीं है यहाँ पर, बट मेन जगह पर काफ़ी ट्रैफिक होगी आज। आज ब्लॉग भी काफ़ी लेट स्टार्ट किया। और सब क्या ठंडा मौसम है, सामने कैमरा है, बट अभी तक इसकी वायरिंग नहीं हुई है, पता नहीं कब जैसे हो जाएगी। आज छूटी हुई है अभी तक। ये अंकल क्या बोल रहे थे, हाथ मार रहे थे बाइक पर। भाई इस बाइक पर अगर लिफ्ट मांगते हैं ना, तो मैं तो देता नहीं हूँ। काफ़ी बार हुआ मैंने देखा, ज़्यादा अंकल ज़्यादा लिफ्ट मांगते हैं। क्या उठती है ये मशीन।
काफ़ी बढ़िया माहौल हो के रखा है। हैप्पी दिवाली गाइस, हैप्पी दिवाली। अभी मैं आया हूँ लद्रौर और आई होप कि मेरी वॉइस क्लियर आ रही होगी, क्योंकि जो इसका मेन माइक है वो निखिल के पास है और अभी मैं जुगाड़ से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी हम पहुँच चुके हैं लद्रौर मार्केट, सामने है संतोषी माता का मंदिर। सिंगल कलर लाइट चाहिए, जगमगाती हुई है इनके पास, ये नहीं बनेगी बात। बच्चा कावासाकी निंजा देख के खुश हो गया। एक बार आगे तक देख आते हैं क्या माहौल है। बैक फायर मार रही है ये टाइगून, अपने वाली टाइगून, बट ये जीटी नहीं है, अपने वाली जीटी प्लस है, बट ये भी शानदार है। 3 सिलेंडर है ये, 1 लीटर, हमारी 1.5 लीटर है। भाई लाइट्स हैं सिंगल कलर में। पेमेंट डन, अब इसे लेते हैं और चलते हैं। बस बढ़िया। अभी गाइस मैंने माइक की प्लेसमेंट चेंज की, पहले थोड़ा दबा हुआ था माइक अपना, अभी आवाज़ क्लियर आई है। बच्चे देख रहे हैं बाइक को, तो ये तो यार बहुत टाइम लगा दिया। बच्चा खुश हो गया एक अंदर। थैंक यू। लेट्स गो गाइस, लेट्स गो। भाई क्या बैक फायर कर रही है, दिवाली तो बाइक मना रही है खुद। गिर गया इनका कुछ, पकड़ो भाई, फिर एकदम से ऐसे ब्रेक मत मारो। पीछे वाले बंदे ने बोला गिर गया, अगले वाले ने ब्रेक मार दी एकदम से। अगर ये पास थे तो मैं ले लूँगा। सामने ये स्कूटी, पहुंच गए गाइस हम घर। अब इन लाइट्स को लगाते हैं। और दीदी बना रही थी रंगोली, वाह सुंदर लग रही है, अति सुंदर। ये रही लाइट्स, इनको लगाते हैं अब जल्दी से। अब गाइस तुम्हारा भाई लगा रहा है लाइट्स, तो पुरानी बहुत सारी पड़ी हुई थी वो भी मैंने निकाल दी, ट्री बना दिया मैंने ये स्टार्स वाला। 3 लाइट्स के सेटअप मैंने लगा दिए, बाकी अभी और लगाने को है तो लगाता हूँ, फिर उसके बाद नीचे से देखेंगे। अभी जल्दी जल्दी में लगा रहा हूँ तो लगा देता हूँ जैसा भी लग रहा है। अब गाइस तुम्हारे भाई ने जो लाइट का सेटअप लगाया ना, कोई नहीं लगा सकता। देखो एक लाइट यहाँ पर छोड़ती, एक यहाँ पर, बाकी यहाँ पर, जैसे बनता गया माहौल वैसे बना दिया मैंने। अभी नीचे से देखूंगा एक बार। हो गया गाइस लाइट का सेटअप, अभी एक बार नीचे से देखता हूँ। भाई पता नहीं क्या काम किया मैंने, बस कर दिया। तो तुम्हारे भाई का वर्क कुछ ऐसा है, अच्छी लग रही है बट कैमरा जस्टिफाई नहीं कर पा रहा। हो गई गाइस दिवाली शुरू। अभी अपने फ्रेंड भी आ गए हैं, मेरे दोस्त ने खुद बनाया है ये बॉम्ब, अभी करने जा रहा हूँ। बाइक क्यूब
ये गाइस नीचे करने वाली चीज है और ये कर रहे हैं हवा में। हो गई ओ गए। अब देखो कांड करके कैसे हंस रहा है ये लड़का। जल गया। ये हैप्पी दिवाली। ये करना है इसका मजा आएगा। छोरू इसके पागल है ये बंदा। एक खते में इस फोन डैमेज हो गया इसका। चला पोर्टल लगे हम खोलें। उसका पोर्टल छोटा है। ये बंदे भेजे थे गाइस पटाखे लाने के लिए, अब जाके लेके आए। लो जी ये गलत बात है यार, ऊपर ही फेंक दिया बंदे। ओ भाई खाल का पर्दा ही लिया। ये गलत है भाई, मैं जा रहा हूँ घर। ये देखो चिप्स कुरकुरे उड़ के छेद पड़ गया। गाइस ये गैंग वॉर गर्ल चल रही। आदू तेरा बैग गया था कैटरीना बॉम्ब। वन पीस ओए। वाह जान दे फट छड़ी दे मुआ इस बॉम्ब का नाम क्या रखना? 5 भाई। 5 भाई 5 दवाई। यहाँ पर 4 ही भाई हैं, 5वां भाई कहाँ पर गया? ये बड़ी आग लगी बड़ी। अभी आई। तीन लाइट आखिर में लेनो तो फिर गाइस हो गई हमारी दिवाली। काफ़ी मज़ा आया फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, बहुत एंजॉय किया। तो फिर आज का ब्लॉग हमारा यहीं तक था। कावासाकी निंजा के साथ में बहुत मज़ा आता है, उसके साथ में काफ़ी मज़ा आया एक छोटे से राइड लेके। तो फर्स्ट हमारे चैनल को बस सब्सक्राइब कर देना। मैं बताऊँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। लव यू ऑल गाइस, टेक केयर एंड बाय बाय।